ओट्स का पराठा बनाने के लिए ओट्स को ड्राई रोस्ट करेंगे। ड्राई रोस्ट करने के बाद इसे मिक्सी जार में अच्छे से फाइन पाउडर बना लेंगे। पाउडर बनाने के बाद 2 चम्मच ओट्स का पाउडर और 2 चम्मच सत्तू का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब इसमें चॉप्ड अनियन डालेंगे, चॉप्ड ग्रीन चिली डालेंगे, कोरिएंडर लीव्स डालेंगे, थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से स्मूथ बैटर बना लेंगे। कढ़ाई में घी गरम करेंगे। घी गरम करने के बाद बैटर जो बनाया है उसे रोटी के शेप में फैला लेंगे। मीडियम आंच पे इसे दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेंगे। पराठा बन के हमारा तैयार हो गया। दही के साथ सर्व कर सकते हैं। तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।